दोस्तों, अमनवा सपना देख रहा होता है जिसमें एक जादुई जिन खजाने से भरा बक्सा तालाब में डालकर वहां से गायब हो जाता है। तो अमनवा जल्दी से अपनी फटफटियां पर बैठकर सब्जी की दुकान उड़ाते हुए खजाना लेने के लिए जाने लगता है। तभी फटफटियां का पहिया गड्ढे में गिर जाता है, जिसके कारण अमनवा उछलकर एक ट्रैक्टर के पास जा गिरता है और उस ट्रैक्टर पर बैठकर खजाना लेने के लिए जाने लगता है। तभी रास्ते में ITI की क्लास चल रही होती है, तो अमनवा उस क्लास को तहस नहस करके जाने लगता है। तभी दो गार्ड अमनवा को रोकने लगते हैं, तो अमनवा गार्ड की एक न मानते हुए जाने लगता है। तो गार्ड गुस्सा होकर रस्सी फेंक कर मारता है, तो रस्सी अमनवा के गले में फंस जाती है। तभी अमनवा उछलकर उसी तालाब में जा गिरता है और खजाने से भरा मटका पा जाता है।